अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस एटीएस को चेक करते हैं सप्लाई दे के कि इसके फंक्शन देखते हैं। इसमें दो तरह की सप्लाई दे सकते हैं, इसको ऑटो पे भी रख सकते हैं और मैनुअली भी इसको लीवर के थ्रू भी हम इसको चेंज कर सकते हैं। देखते हैं, ये हमारा ऑटो ट्रांसफ़र स्विच हमने अभी फ़िलहाल इसके यही कनेक्शन किए हैं। इसका 102 पे एक फेज़ आएगा, यानी एक तरह साइड की सप्लाई, और 103 पे इसका न्यूट्रल है, और 104 पे इसका दूसरा सप्लाई है, और 105 पे इसका न्यूट्रल है। तो हमने क्या किया, दोनों के न्यूट्रल को मिलाया। हमारे पास फ़िलहाल एक सप्लाई है, तो हम इसको चेंज करके देखते हैं कि ये किस तरह काम करता है। इसको हम ऑटो कर लेते हैं और ये हम इसको सप्लाई देंगे क्योंकि ये एक साइड पे चला गया, और ये फिर हम दूसरा सप्लाई इसको देते हैं। ये भी ऑफ हो गया, और ये दूसरी साइड पे आ गया। और ये इसके आउट टर्मिनल है, RST और न्यूट्रल, और ये इसका UVW1 है और ये न्यूट्रल है, और नीचे वाले जो है इसके UVW और न्यूट्रल है। और इसको हम अगर आप करा दें तो ये फिर ऑटो नहीं करेगा, फिर इसको लीवर से घुमाना पड़ेगा। शुक्रिया।